जब याद है वो रात जब मैं बिल्कुल अकेला था, जिंदगी की सारी राहें जैसे मुझसे रूठ गई थी। मन का उजला धीरे धीरे अंधेरों में बदल गया था, और मेरे हौसलों का आखिरी दिया भी बुझने को था। दुकान चल नहीं रही थी, कर्जा दिन ब दिन बढ़ रहा था। घर में परेशानियां, जिम्मेदारियां, बोझ का पहाड़ था। दोस्तों ने हाथ छोड़ा, रिश्तेदार दूर हो गए। मैं बस अपने दर के साथ एक अनजान मौत पर खड़ा हो गया। फिर एक रात आंसुओं से भीगी आंखों के साथ मैं आसमां की तरफ देखकर सिर्फ एक सवाल पूछ रहा, क्या कोई है जो मेरी बात सुन सकता है? क्या कोई है जो मेरी हालत समझ सकता है? और तभी जैसे हवा की एक हल्की सी लहर आई, चांद के रोशनी से एक सुकून का एहसास साथ लाई। वही पल था जब दिल के अंदर एक आवाज सी बोली, मैं हूँ, मैं हमेशा से हूँ, मैं खाटू का शायम हूँ। सुबह सुबह एक वृद्ध मेरे दुकान के बाहर आए, चेहरे पर शांति, आंखों में अजीब सी कृपा छाई। उन्होंने मुझे देखा और बोला, बेटा जो लड़ रहा होता है ना, उसको भगवान कभी अकेला नहीं छोड़ते। फिर अपनी जेब से श्याम बाबा की एक छोटी सी तस्वीर निकाली और कहा, इसे अपने पास रखना, ये तेरे साथ चलेगी। उनका हाथ मेरे हाथ से कुछ पल तक जुदा ही नहीं, जैसे उनके स्पर्श से मेरे टूटे हुए हौसले वापस आ गए हो। उस दिन से रोज मैं शाम का दिया जलाता, तस्वीर को सामने रख कर मन की बात कहता। अजीब सा सुकून मिलने लगा, मन हल्का होने लगा, जैसे शाम सचमुच मेरे अंदर बैठ कर मुझे संभलने लगे। दुकान धीरे धीरे चलने लगी, रोजगार बढ़ने लगा। जहाँ पहले शिकायतें थी वहाँ रोज दुआएं मिलने लगी। मुझे समझ आया शाम ने सिर्फ मेरी परेशानी नहीं दूर की, उन्होंने मेरा जीवन दोबारा बना दिया। जब भी वो तस्वीर देखता हूँ, आंखों में आंसू आ जाते हैं। मैं सोचता हूँ वो वृद्ध कौन थे, उनका नाम क्या था, वो वापस कभी नजर क्यों नहीं आए। और तब दिल एक ही जवाब देता है, श्याम बाबा अपने भक्तों के रूप बदलते रहते हैं, पर उनकी कृपा का रूप कभी नहीं बदलता। इसलिए आज ये भजन मेरे दिल से निकल कर हर उस रूह तक पहुंचना चाहता है जो टूट रही हो। शाम ने मुझे संभाला तो वो तुम्हें भी संभालेंगे, शाम ने
कोई भी राहें अंधेरी न रहती। शाम ने हाथ पकड़ा था, मुझे गिरते हुए संभाला था, मेरे आंसुओं को साफ किया था, मेरे खतू वाले शाम ने। शाम ने हाथ पकड़ा था, मुझे गिरते हुए संभाला था, मेरे आंसुओं को साफ किया था, मेरे खतू वाले शाम ने। तू ही सहारा, तू ही दया।